हमारे नबी ने फरमाया कि जब भी आपका कोई मसला हल ना हो रहा हो, कोई काम ना बन रहा हो, अचानक से आपके ऊपर परेशानियां आ रही हो, अचानक से आपके साथ हादसे हो रहे हैं, बुरे काम बुरे ख्यालात आ रहे हो, तो ऐसे में इन तमाम चीजों से बचना चाहते हैं तो एक तस्बीह पढ़ लिया करें। ये नबी का अमल है, अमले नबवी भी कहा जाता है। नबी ने इस दुआ को सिखाया है। 100 मरतबा अव्वल व आखिर 3-3 बार दुरूद पाक के साथ 100 मरतबा आपने इस दुआ को पढ़ना है। दुआ कुछ इस तरीके से है, या रहमान या रहीम बेहक्के बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, या रहमान या रहीम बेहक्के बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इसको 100